प्यारे मित्रों, अगर आपका दरवाज़ा चें चें कर रहा है और आप समझ नहीं पा रहे हैं क्या करें, तो मेरी तरह एक सीरिंज ले लीजिए। सीरिंज में जला हुआ ऑयल, इंजन ऑयल भर लीजिए और भरने के बाद उसको ऐसे ही हर कब्जे पे सीरिंज लगा दीजिए बस। फिर देखिए एकदम वो चें चें करना भूल जाएगा। ये देखिए, ये देखिए, ये देख रहे हैं ना कैसे ऑयल नीचे की ओर आ रहा है। बड़ी सफाई से, ना आपके हाथ गंदे होंगे और ना ऑयल वेस्ट होगा। और ये यूज्ड सीरिंज आपको कहीं भी मिल जाएगी, कहीं भी, मतलब मेरा कहने का, मेडिकल स्टोर पर नहीं ख़रीदना चाहते हैं तो, या कहीं पर हॉस्पिटल सेटअप में यूज्ड सीरिंज आपको मिल जाएगी। ये देखिए अब यहाँ तक आ गए। अब इसको प्रेस करना छोड़ दीजिए, ऑयल इसमें से नहीं निकलेगा और ये कंप्लीट हो गया। ये देखिए अब मैंने पुश किया, ऑयल आना शुरू हो गया। और इसको ऐसे ही स्प्रेड भी करते जाइए दोनों तरफ, ऐसा ना हो कि एक धार बन के ही नीचे गिरे। देख रहे हैं ना कैसे सीरिंज से निकल रहा है ऑयल धीरे धीरे। तो ये कि न तो ऑयल वेस्ट होगा, ना आपके हाथ गंदे होंगे, और आपका डॉक्टर बनने का सपना भी पूरा हो जाएगा। जैसे आपकी ख्वाहिश रही हो कि मैं डॉक्टर बनूंगा, इंजेक्शन लगाऊंगा, कोई बात नहीं, आप इंसानों को नहीं, हिंजेस को इंजेक्शन लगा दीजिए। लाइफ सेविंग इंजेक्शन की जगह आप उनको जला हुआ इंजन ऑयल पिला दीजिए। ऐसा शांत हो जाएंगे वो कि कभी आवाज़ नहीं करेंगे। तो अगर आप दरवाज़ों का हक मारना चाहते हैं, उनकी आवाज़ दबाना चाहते हैं, तो ये आप यूज़ कर सकते हैं। अब मैं आ गया तीसरे वाले कब्जे पर और इसको भी कंप्लीट कर देता हूँ। ये देखिए, ये ऑयल आना शुरू हो गया। यस, बिना लाखों रुपया खर्च किए आप डॉक्टर बन सकते हैं। माता पिता का सपना पूरा कीजिए। और हिंजेस को इंजेक्शन लगाइए। मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया भी कोई एक्शन नहीं ले सकती है आपके खिलाफ, क्योंकि आप किसी की जान से खिलवाड़ नहीं कर रहे हैं। दरवाजा हैप्पी है। पता नहीं, अब उसको अपलोड कर दिए तो फिर हम यूट्यूब चला देखिए मेरा परिवार मुझसे शर्मिंदा नहीं कि मैं ऐसे वीडियोस क्यों डालता हूँ। बात उसकी नहीं है, तो आप तो मुझे पहचान ही गए होंगे। यस, सो प्लीज़ अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे टाइमली आपको मेरे वीडियोस मिलते रहें। धन्यवाद।